So good morning, students. That day we started with the new chapter of statistics, measures of dispersion. क्या होते हैं measures of dispersion, कौन कौन से होते हैं, वो मैंने आपको सब explain कर दिया था. So we are starting with the best measure of dispersion, because all other measures like range, quartile deviation, mean deviation, they are not in your syllabus, because your syllabus has been reduced, right? So we have in our syllabus only one measure of dispersion, which is standard deviation. ठीक है, so it is considered as the best measure of dispersion. There are basically four methods of calculating standard deviation. We'll be discussing all these methods and in all the three series. First series from where we always make a start is इंडिविजुअल सीरीज. ठीक है, तो अगर आपकी सीरीज इंडिविजुअल है और उसमें आपको स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड आउट करना है, देयर आर फोर वेज ऑफ फाइंडिंग आउट स्टैंडर्ड डेविएशन. फर्स्ट वन बीइंग एक्चुअल मीन मेथड. ठीक है, सो नाम से ही पता चल रहा है, इस मेथड में आपको डेविएशंस एक्चुअल मीन से लेनी है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट डाउन द फॉर्मूला and take 2 minutes to memorize the formula. Only then we will be starting with the numerical. This is the symbol of standard deviation. Standard deviation is equal to, jis tarah se main formula bol rahi hu na, aise hi bolte hain. Theek hai, aap kaise bologe main wo bhi bata dungi, aur kaise bolna chahiye wo bhi main bataungi. Summation x minus x bar whole square over n under the root. मैंने उस दिन आपको यह भी बताया था, स्टैंडर्ड डेविएशन का दूसरा नाम है रूट मीन स्क्वेयर डेविएशन. तो अगर आप इसको फॉर्मूला में देखो तो ऑल द फोर थिंग्स आर देयर, रूट मीन स्क्वेयर डेविएशन. ठीक है, सो अगर आप ये फॉर्मूला रीड आउट करोगे, आप शायद ऐसे करोगे, स्टैंडर्ड डेविएशन इज इक्वल टू सिग्मा, सॉरी अंडर रूट सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर ओवर एन. हमने इसको ऐसे नहीं स्पीक आउट करना, कैसे बोलना है, स्टैंडर्ड डेविएशन इज इक्वल टू समेशन या सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर ओवर एन under the root. Ananya, have you heard? Read out this formula, please. Stand up and read out this formula. You are no more taking online classes. Ke teacher ko pata nahi chalega aap kya kar rahe hain. Japish, read out this formula. You are Japleen. Read out this formula. Okay, whole square bolna hai. Good. Aditya. So you are taking offline classes, you ought to stand up. Theek hai? When you speak. Sit down. So mere ko pata chal gaya na kaun sa bachcha attentive nahi hai. ये किताबें खोलते रहते हो, ऐसे नहीं पढ़ाई आनी है. सो द राइट वे टू स्पीक दिस फॉर्मूला इज स्टैंडर्ड डेविएशन इज इक्वल टू, व्हेनेवर एनीबॉडी आस्क यू वाइवा लेता है तो ये भी नहीं, आपने फॉर्मूला ऐसे नहीं भी बोलना, सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर ओवर एन अंडर द रूट. अब इसमें क्या गलती है, आपने ये नहीं बोला व्हाट इज इक्वल टू, कैसे पता चलेगा किसका फॉर्मूला बता रहे. ठीक है, so standard deviation is equal to sigma x minus x bar whole square over n under the root. Clear? So take a minute to memorize it. By the time I'm writing down one numerical, ठीक है, और दूसरी बात, एक और बात, ये मैथ, क्योंकि हमारे पास चार मेथड्स हैं बेटे, we have four methods. So which means you will have to make a decision. कौन सा मेथड यूज करें?
तो ये मेथड कब यूज करना है? ये तब यूज करना है व्हेन एक्स बार इज ए होल नंबर। एज यू कैन सी, हम एक्स की सारी वैल्यूज में से क्या माइनस करते हैं? एक्स बार। अगर एक्स बार फ्रैक्शंस में हुआ तो कैलकुलेशंस बहुत डिफिकल्ट हो जाएंगी, है ना? तो इस मेथड को तब यूज नहीं करना। कब यूज करना है? व्हेन एक्स बार इज ए होल नंबर। ठीक है, दिस मेथड लिख लो इसके नीचे, दिस मेथड इज टू बी यूज्ड व्हेन एक्स बार इज ए होल नंबर। ठीक है, बाय द टाइम यू मेमोराइज दिस, आई एम राइटिंग डाउन वन न्यूमेरिकल। हैव यू नोटेड डाउन द फॉर्मूला? RN, have you noted down? When is this method to be used? No. When is this method to be used? Have you noted it down? Show me. And those not wearing masks, please do wear your masks. Chalo, good. Yahan pe baith ja. Okay. आप लर्न करिए, आई विल गिव यू टाइम टू नोट डाउन द सम। हो गया फॉर्मूला लर्न? Yes, Sumandeep, learn ho gaya? Okay, write down the question. Calculate standard deviation of marks these are marks of 10 students given to you. Marks is what? Marks ko kya kahenge yahan pe? एक्स को क्या कहेंगे? एक्स से तो उसको रिप्रेजेंट किया ना मार्क्स को। मार्क्स यहां पर क्या है बेटे? मार्क्स इज अ वेरिएबल। मार्क्स इज वेरिएबल। सो वी ऑलवेज हैव दिस टेंडेंसी टू रिप्रेजेंट वेरिएबल बाय कैपिटल एक्स। ये वेरिएबल है, ये इसकी डिफरेंट वैल्यूज है। ठीक है, अब हमें क्या कैलकुलेट करना है? स्टैंडर्ड डेविएशन। सबसे पहले हम नीचे स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला लिख लेंगे। व्हाट इज स्टैंडर्ड डेविएशन? बोलो बोलो। ये है किसका सिग्मा चाहिए हमें? एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर का। क्या हमें एक्स बार गिवन है? तो इसके लिए हमें क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा? सबसे पहले एक्स बार। व्हाट इज एक्स बार मीन? हाउ डू वी कैलकुलेट मीन? सबको पता है कैसे? बोलो, सिग्मा एक्स ओवर एन। सब कुछ आपको पता होता है, आप सिर्फ हेजिटेट करते हो या उसको दिमाग से निकालते नहीं हो। यू नो एवरीथिंग। Sigma x over n, so we need to take total, total कर लीजिए और मेरे को बताइए total क्या आता है? हाँ जी, अकॉर्डिंग टू मी इट इज 110, राइट? सो व्हाट इज एन? 10, 110 डिवाइडेड बाय 10, यू गॉट एक्स बार। यू नीड व्हाट? यू नीड इज एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर। तो बाद में होगा,
पहले क्या करेंगे, x माइनस x बार. फॉर सिंप्लिसिटी सेक यू कैन राइट x माइनस 11, ताकि कोई गलती ना हो आपसे. ठीक है, 12 माइनस 11, 8 माइनस 11, 17 माइनस 11, 13 माइनस 11, 15 माइनस 11, 9 माइनस 11, 18 माइनस 11, 11 माइनस 11, 6 माइनस 11, 1 माइनस 11. पहले मैं माइनस वाले ले लेती हूं, 15, 17, 20. फिर मैं प्लस वाले ले लेती हूं, 7, 9, 13, 20. अच्छा, इसका टोटल हमें जरूरत ही नहीं है, x बार से वैसे ही जीरो आएगा. ठीक है, वी डोंट नीड टू फाइंड आउट इट्स टोटल, सॉरी. व्हाट वी नीड इज x माइनस x बार होल स्क्वायर. 1 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर. Kindly write it like this. You understand? Do not write it like this. ठीक है? Units की place पे units, tens की place पे tens. 2 का square, 4 का square. Right? Now you take its total, all of you. Do the total on your own. बेटे वहां से देख देख के क्यों उतारे, आपको माइनस प्लस नहीं आता बच्चे? खुद करो फिर. जो चीज आपने फर्स्ट में सीखी है वो प्लस वन में भी यूज कर सकते हो. टोटल कर लिया, कितना है? 244. सो नीचे आपने फॉर्मूला लिखा हुआ है, फॉर्मूला में हम वैल्यूज पुट कर देते हैं. 244 ओवर 10 अंडर द रूट. ठीक है, दैट इज स्क्वेयर रूट ऑफ 24.4. मेनी ऑफ यू डू नॉट नो हाउ टू कैलकुलेट स्क्वेयर रूट, सो आई विल टीच यू, दो इट्स अ पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स. 24.4, पहली बात आपको अंदाजा लगा लेना चाहिए, इट इज वेरी क्लोज टू 25. 5 का स्क्वायर 25 होता है, सो इट्स आंसर वुड बी नियर टू 5. 4 और 5 के बीच में नियर टू 5 होगा. ठीक है, ये अंदाजा लगाने से सिर्फ आपको एक ही पर्पस सॉल्व होगा, अगर आपसे कोई मिस्टेक हो गई है तो आपको पता चल जाएगा आपका आंसर गलत है. ठीक है, क्रॉस चेक हो जाएगा. 24.4, सबसे पहले स्क्वायर रूट में हम पेयरिंग करते हैं और पेयरिंग पीछे से करते हैं, पता है? पॉइंट के बाद कोई भी डिजिट हो उसके बाद जीरो जितने मर्जी लगा सकते हैं, हमारा पेयर नहीं बन रहा, हमें एक ही जीरो लगाने की जरूरत है, उससे हमारा पेयर बन जाएगा. तो एक ये पेयर बन गया, एक ये पेयर बन गया, पेयर्स बना लो, साथ साथ करोगे, सिट स्ट्रेट, सीधे हो बेटा, सीधे हो, पोस्चर खराब होता है हमारा, अभी भी आपका पोस्चर ठीक नहीं है. ठीक है, अब 24 किसके स्क्वायर से नीचे है? 5 जा तो 25 होता है, 4 जार, ठीक है, 8 बचा. अब हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर हमारा, इसको क्वेश्चन कहते हैं, इसको डबल कर लो, डबल करके यहां पे लिख लो, 4 2 जार 8 आ गया. ये पेयर नीचे उतार लो,
ठीक है। अब हमें इसके साथ एक डिजिट लगाना है, उसी डिजिट के साथ इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो यहां पे हम अगर वन लगा देते हैं तो 81 बहुत कम है इससे, तो किस पे लगाए, 9 पे। चलो देख लेते हैं, लगा के पहले देखना पड़ेगा, 89 into 9, 9 9s are 72 plus 8, ठीक है। तो हमारा ये डन हो गया, 89 into 9, यहां पर भी 9 आएगा, ये वाला 9 यहां पर आएगा, और क्योंकि ये पॉइंट था तो ये पॉइंट भी ऊपर चला जाएगा, ठीक है। 801, ये कैलकुलेशन का हमें कुछ नहीं करना, छोड़ दो, वी आर लेफ्ट विद 39। अब फिर 49 का डबल क्या होगा, 98। अगेन दिस इज लेस, तो जीरो का पेयर उतार लेंगे। अब हमें 98 के साथ एक डिजिट लगाना है, जो डिजिट लगाना है उसके साथ ही ये मल्टीप्लाई होना चाहिए। 4 9s are 36, तो 4 से करके देख लेते हैं, अगर नहीं हुआ तो उससे, अगर ज्यादा आया तो नीचे चले जाएंगे। 4 4s are 3 पे कर लो, 3 3s are 83, 8 into 3, 9 3s are 27, नहीं जाता था ये 4 पे, चलो देख लेते हैं। अगर आप कहते हो 3 पे जाएगा तो 2 9 4 9, 1 9 में से 4 गए, 5, 6 है, बस इसके आगे नहीं जाना, दो डिजिट्स आ गया छोड़ दो, Leave it. You got the answer. Square root of 24.4 is 4.93. This is your standard deviation. मतलब इस डेटा में, ये जो मार्क्स का डेटा है, इसमें एवरेज मार्क्स से कितनी वेरिएशन हो रही है स्टूडेंट्स की, दैट इज इक्वल टू 4.93 मार्क्स। मतलब हर बच्चे के मार्क्स एवरेज वैल्यू से 4-5 से वेरी करते हैं, ठीक है। इज इट क्लियर, एक्चुअल मीन मेथड क्लियर हो गया, आगे चले सेकेंड मेथड लिखते हैं हम, एज्यूम्ड मीन मेथड, एज्यूम्ड मीन मेथड। अब एक्चुअल मीन मेथड में क्या था बेटे, सबसे पहले आपको एक्स बार कैलकुलेट करना पड़ेगा, अगर वो फ्रैक्शंस में आया फिर कैलकुलेशंस बड़ी मुश्किल हो जाएंगी, तो इसी उस ड्रॉबैक को इम्प्रोवाइज करने के लिए हमने दूसरा मेथड इवॉल्व किया, दिस इज शॉर्टकट मेथड। बेटे शॉर्टकट मेथड चाहे मीन का हो, चाहे स्टैंडर्ड डेविएशन का हो, चाहे कोरिलेशन का हो, शॉर्टकट का मतलब होता है आपको एक्चुअल मीन नहीं निकालना, आपको डेविएशंस एज्यूम्ड मीन से लेनी है। यहां पे आपने पहले मीन निकाला फिर डेविएशंस ली, अब आपको शॉर्टकट चाहिए। शॉर्टकट क्या, आप क्या करते हो, एमसीक्यू है, चार ऑप्शंस हैं, एक तो आपके पास तरीका है उसको सॉल्व करो, सोचो समझो सॉल्व करो और राइट आंसर टिक करो, दूसरा तरीका क्या है, तुक्का लगा दो, ठीक है, गैस लगा लिया, किसी एक को टिक कर दिया। यहां पर भी वही है, एज्यूम्ड मीन मेथड है, ये शॉर्टकट मेथड है। शॉर्टकट क्या अडॉप्ट किया, मीन निकाला नहीं, मीन को एज्यूम कर लिया, ठीक है। पहले इसका फॉर्मूला देखते हैं फिर उसके बाद सम सॉल्व करेंगे, समेशन dx स्क्वायर ओवर n, ये हम तब यूज करते हैं dx व्हेन वी टेक डेविएशंस फ्रॉम अज्यूम्ड मीन। dx हियर इज नॉट x माइनस x बार,
It is x minus a, where a is assumed. तो मतलब वही बात है, ये और ये एक ही बात हुई बेटे, यहाँ पे deviations actual में है, यहाँ पे तो यहाँ पे कुछ inaccuracy आ जाएगी, उस inaccuracy को कैसे दूर करना है, एक correction factor minus करेंगे, वो क्या होगा, summation dx over n under the whole square, summation dx over n whole square under the root. तो formula हमारा, मैं एक बारी बोल रही हूँ, formula क्या है, standard deviation is equal to sigma dx square over n sorry minus summation dx over n whole square under the root. Now this will take a bit more time to learn, so shortcut solve करने में हुआ, ठीक है, आपको assume actual mean नहीं निकालना पड़ेगा, ठीक है. लर्न करिए फॉर्मूला. शॉर्टकट इन लाइफ नेवर गारंटी सक्सेस, ठीक है. हाँ जी, कर लिया लर्न सबने, वेरी गुड. जिस दिन मैंने टेस्ट लेना है उस दिन आपको आता नहीं होना, क्यों नहीं लेंगे ऑफलाइन जब क्लासेस ऑफलाइन ले रहे हैं तो, हैं? ठीक है, शैल वी स्टार्ट विद द न्यूमेरिकल. राइट डाउन, कैलकुलेट स्टैंडर्ड डेविएशन यूजिंग शॉर्टकट मेथड. इसको हम एज्यूम्ड मीन मेथड भी कहते हैं, लिख लो, वो एक्चुअल मीन मेथड है ना. तो अगर आपको इसका नाम पसंद नहीं है शॉर्टकट, तो चेंज कर देते हैं, एज्यूम्ड मीन मेथड, ठीक है, एज्यूम्ड मीन मेथड. हियर द डेविएशंस आर टेकन फ्रॉम एज्यूम्ड मीन. ये मेथड कब यूज करना है, when x bar is not a whole number. वैसे भी हो सकता है, ऐसे नहीं है कि नहीं हो सकता, preferably जब ये whole number नहीं है, otherwise चलो calculate standard deviation. यही same question आप लिख लीजिए, marks का data given है आपको, उसकी डिफरेंट वैल्यूज गिवन है आपको. ठीक है, इसकी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालनी है आपको एज्यूम्ड मीन से. सबसे पहले हम फॉर्मूला लिख लेते होते हैं नीचे हमेशा, तो बोल बोल के फॉर्मूला लिखिए हमेशा, उससे आपको लर्न हो जाएगा ये. पहला स्टेप इस मेथड में क्या होता है, टेक एनी वैल्यू एज एन एज्यूम्ड मीन. चार ऑप्शन है आपके पास ए बी सी डी, तो चारों में से किसी एक को भी टिक लगा देते हो, तुक्का लगाते हो, तो यहां पर आपके पास 10 वैल्यूज हैं, किसी एक वैल्यू को एज्यूम्ड मीन मान लो, किसी भी वैल्यू को, चाहो तो इसमें से ले लो, चाहो तो इसके बाहर से ले लो, ठीक है, मेक्स नो डिफरेंस. आप अभी करके देख लो, ये वाली लाइन करके देख ले, डेविएशंस ले ले 13 से, आप 12 से ले लो, आप 10 से ले लो, 10 है कहीं यहाँ पे, पर आप 10 से ले लो, ठीक है, आप 8 से ले लो, ठीक है. सो इन द एंड आंसर ऑफ ऑल द रोज विल बी सेम.
So I am taking assumed mean from assumed mean as 8. जो भी वैल्यू को आपने assumed mean लिया उसको encircle कर दो. Next column हमारा आएगा dx, x minus a. ठीक है, तो 8 में से मैं डेविएशंस ले रही हूं. 12 माइनस 8, 8 माइनस 8, प्लस माइनस का ध्यान रख लेना. 17 माइनस 8, 13 माइनस 8, 15 माइनस 8, 9 माइनस 8, इन दोनों कॉलम्स का हम टोटल. यस हर्षिता, बी अटेंटिव इन द क्लास एंड सिट स्ट्रेट. This is no way to sit in the class. Sit straight, बेटे, और सीधे सेंटर में आ जाओ. सीट के सेंटर में बैठो. टोटल कर लीजिए. अलग अलग जिन्होंने लिया उनका अपना अलग अलग टोटल आएगा. नेवर माइंड, घबराना नहीं है. प्लस माइनस आता है हमें. हाँ जी, 334 किसने की है? ये वैल्यू किसने ली है? 8 वाली 334 एंड दिस इज 30. लेट्स पुट द वैल्यूज इन द फॉर्मूला. 334/10 -30/10 होल स्क्वायर अंडर द रूट. इसमें आप लोग एक गलती करते हो, वो मैं पहले ही बता देती हूँ. आप जीरो इसमें काट दोगे, नीचे नहीं काटना. हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे फिर काटेंगे. ठीक है, सो ये हमारा क्या हुआ, 33.4. इसको अलग से सॉल्व कर लो. ठीक है, क्या आया? 9. -9. अब एंड रिजल्ट सारी रोज का यही आया होगा. देखो, आप लोगों ने किया ही नहीं होगा, डर गए होंगे. हमें तो मैम ने दूसरी वैल्यू से डेविएशन कह दी है ना दीपांशु. किया ही नहीं आपने? किया? 8 से ही कर रहे हो? देख लो. जिन्होंने 10 से वैल्यू ली, मेघा, ईशा, 24.4 भी आया ना. सो माय पॉइंट इज प्रूव्ड. डेविएशन जिससे मर्जी ले लो, आंसर सबका. अब हम कहां पे आ गए? स्क्वायर रूट ऑफ, वो आता है अब सबको निकालना. क्या आंसर आएगा? 4.9. ठीक है, अब आप एक्सरसाइज में डेली जितने क्वेश्चंस हम कर रहे हैं उससे रिलेटेड डेली आप देख लें. जो क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाते हैं क्लास में हो गए वो करिए, अदरवाइज
सेम क्वेश्चंस आप सॉल्व करिए ताकि आपको फॉर्मूलास लर्न हो जाए. ठीक है, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. दिस साइड एनीवन हैविंग एनी प्रॉब्लम? आरजू, अवनीत,